सोचा था नहीं एक भोजपुरी में ब्लॉग बनाई, लेकिन समझ में ना आया होता कि आप लोग सपोर्ट करो कि नहीं भोजपुरी में ब्लॉग। यही को सोचने एक शॉर्ट वीडियो डाल के आप लोगों का राय ले ली। कमेंट में बताएं कि हम भोजपुरी में ब्लॉग बनाए तो आप लोग देखो कि ना, ताकि हमारा मेहनत करने में थोड़ा मन लगी, हमारा हौसला बढ़ी। आप लोग अगर सपोर्ट करो तो कमेंट में थोड़ा बता दी तो ठीक है कि हम भोजपुरी में बनाई तो कैसी लगी। यूपी बिहार वाले ज़्यादा सपोर्ट करेंगे हमको ऐसा लग रहा है। तो देखते हैं कमेंट में कितना लोग हाँ या ना का जवाब दे रहे हैं, तो कमेंट करें।